एक कबूतर ने अंगूर के पेड़ पर घोंसला बनाया था। उसके 3 प्यारे बच्चे थे जिन्हें वह बहुत चाहता था। कुछ दिनों बाद एक कौवा आया और उसी पेड़ पर घोंसला बनाकर रहने लगा। उसके घोंसले में 2 अंडे थे। एक दिन कबूतर दाना लेने गया, तभी तेज बारिश और हवा चलने लगी। कौवा दौड़कर कबूतर के बच्चों के पास आया और उन्हें अपने पंखों में छिपा लिया। तेज तूफान से कबूतर का घोंसला टूटकर नीचे गिर गया और उसके अंडे फूट गए। जब कबूतर लौटा तो कौवा ने सब बताया। कबूतर दुखी होकर रोने लगा। उसने कौवा को गले लगा लिया